फाइनली मैं वो लोकेशन में आज बच गया साला। यहाँ पे नहीं हुआ था, आगे हुआ था। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आशा है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, मेरी वीडियो देख रहे होंगे। रुकिए, कहीं जाइएगा मत, मेरी वीडियो पूरी देख के जाइए। सो गाइस, अभी तक मेरे चैनल को लाइक नहीं किया, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दीजिएगा। ये देखो, हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। कितना दूध। ओह माय गॉड। एक चम्मच दूध के साथ ये देखो मिक्स कर दिए, इसको बंद कर दिए। गाइस, आज मैं जा रहा हूँ कहीं अकेले जगह में बात करेंगे। अकेला कुछ अजीब वर्ड नहीं लगता है, अकेला। गाइस, आप देख सकते हो नीचे पर काम चल रहा है। यहाँ पे खदान है तो गिट्टी निकाल रहा है। चलते हैं आगे। पहले यहाँ का मौसम देख लो, व्यू कैसा है और कैसा नहीं। देखो ऐसा ही है, ठंडी ठंडी हवा आ रही है। सो गाइस, मेरा एक्सीडेंट हुआ था, बहुत ही गंदा हुआ था। मैं आप लोगों को जगह में दिखाऊंगा आप लोगों को। ऑलराइट गाइस, आज मैं जा रहा हूँ जहाँ पर मेरा एक्सीडेंट हुआ था। मैं तुम लोगों को दिखाना चाहता हूँ। फाइनली मैं वो लोकेशन में आ चुका हूँ। अब देख सकते हो, यहाँ पे नहीं हुआ था, आगे हुआ था। देख सकते हो यहीं पे मेरा हुआ था एक्सीडेंट। मैं देखा तो हूँ, यहीं पे हुआ था। ये कांच पड़ा हुआ है, यहीं पे एक्सीडेंट हुआ था मेरा। इधर से हम लोग आ रहे थे और यहाँ पे एक्सीडेंट हो गया मेरा। यहाँ पे यही का सीन है। ये पुल टूट गया था, यहीं पे गाड़ी मेरी हिट हुई थी और यहाँ से सो गैस वहाँ से मेरी गाड़ी पलटी हुई है। आप देख रहे हो ना, अब वहाँ से पलटी हुई मेरी गाड़ी। हम ऐसे करके करते, ठीक है? एक जान एक से बोले जी सही। मैं 15 मिनट तक अपनी सांस रोक सकता हूँ, मौत को छू के टक से वापस आ सकता। गाइस, किसी में दम है या नहीं, गाड़ी में दम है। सो गैस, ये गाड़ी नहीं होती ना तो आज हम यहाँ पे खड़ा नहीं होते। सो गैस, मेरा एक्सीडेंट हुआ था तो सीट बेल्ट लगाए, बिल्कुल मुझे कुछ नहीं हुआ। बट गाड़ी का हालत अब तो देख चुके होंगे। आई होप गैस वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। ऐसा ऐसा वीडियो मैं लाता रहूँगा भाई। ऐसा ऐसा वीडियो मैं लाता नहीं रहूँगा। मैं कोई सर्कस में काम नहीं कर रहा हूँ।